الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على أفضلهم وخاتم النبيين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان صدق رسوله النبي الأمي الحبيب الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم درگان محترم واجب التکریم حضرات علماء اکرام ملت اسلامیہ کے جوانوں دینی بھائیوں اور گھروں میں بیٹھ کر سننے والی خواتین اسلام میری گفتگو اور میرا خطاب جو ہے ہمارے ماشاءاللہ یہ نمازی بھائی ہے ان حضرات سے ہیں ہمارے جو ائمہ حضرات حضرت مولانا اسحاق صاحب حضرت مفتی یوسف صاحب ماشاءاللہ یہ تو علمی میدان میں ہر وقت آپ کو آپ کی تشنگی کو اور آپ کی علمی ضرورتوں کو پورا فرماتے ہیں یہ بہت پیارا مجمع ہے ماشاءاللہ ہمارے جوانوں کا ہمارے مسجد کے نمازی بھائیوں کا بہت مختصر وقت میں انشاءاللہ دین کی دو چار باتیں اس رمضان کی مناسبت سے ہم لوگ اس کا مذاکرہ کریں گے سنیں گے میں کہوں گا مجھے بھی فائدہ آپ سنیں گے آپ کو بھی فائدہ دین کی بات کہنے والا بھی اس سے محروم نہیں ہوتا اور سننے والا بھی محروم نہیں اللہ کے گھر میں چند لمحے بیٹھنا نصیب ہو گیا یہی ہماری خوش قسمتی ہے سینکڑوں انسان بازاروں میں آوارہ گردی کرتے ہیں نکڑوں پہ بیٹھے ہیں چوراہوں پر بیٹھے ہیں نہ جانے کہاں کہاں گشت میں لگے ہوئے ہیں اور اللہ کا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے گھر میں بیٹھنے کی سعادت عطا فرمائی حضرت مفتی ایوب صاحب بھی تشریف فرما ہے ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان حضرات کی ہمیں قدردانی دے آپ بڑے خوش قسمت ہیں برطانیہ والے انگلینڈ والے ایک کوہ نور لائے تھے اور اب تک چل رہا ہے ماشاءاللہ آپ کے پاس تو تین تین کوہ نور ہے جب چاہے آپ لوگ استفادہ کر سکتے ہیں یہاں ہمارے بیٹھنے کی آنے کی ضرورت نہیں تھی اگر آپ لوگ کما حق کہو ان سے ہی استفادہ کر لیتے اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے علماء کی قدر دے دے یہ وہ علماء ہیں پورا سال جو آپ کو خدمت دیتے ہیں آپ ان کے پیچھے پنج وقتہ نمازیں پڑھتے ہیں یہی وہ علماء ہیں جن آپ کے بچے ان کے پاس تعلیم اور تربیت حاصل کرتے ہیں بس اللہ تعالی ہمیں حقیقت میں ان کی قدردانی دے دے
वरना जब ज़रूरत होती है हम लोग इमाम साहब को तलाश करते हैं, उलमा को तलाश करते हैं, जहाँ ज़रूरत ख़त्म हो गई कभी रास्ते में मिल गए तो देखते तक नहीं कि हमारे मस्जिद के इमाम साहब होंगे, कहीं मसरूफ़ होंगे, मैं भी मसरूफ़ हूँ। खैर, बात अर्ज़ करनी ये है कि ये रमज़ान का बहुत ही अजमत और बरकत वाला महीना, ये कितना प्यारा महीना। खुद हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान की आमद से पहले एक दुआ फरमाते थे और बार बार पढ़ते थे। हम लोग मस्जिद में लगा भी देते हैं, व्हाट्सएप पर घुमाते भी हैं, लेकिन पढ़ते नहीं हैं। सबको शेयर करने का बड़ा शौक़ है, इसको भेजूं, उसको भेजूं, बस हमारी ज़िंदगी व्हाट्सएप पे और ये शेयर करने में निकल जाती है, आमाल कुछ नहीं होते। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान की आमद से पहले दुआ कसरत से पढ़ते थे, अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रजब व शाबान। ए इलाहल आलमीन, हमारे रजब और शाबान के महीने में बरकतें अता फरमा, हमारी ज़िंदगी में, हमारी उम्रों में बरकतें दे दे। वबल्लिगना रमज़ान, इलाहल आलमीन रमज़ान तक पहुंचा दे। क्यों? भजिए पकोड़े खाने के लिए, समोसे और इफ्तार करने के लिए। वबल्लिगना रमज़ान, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ फरमाते, अल्लाह रमज़ान तक पहुंचा दे ताकि उसके फ्यूज़ और बरकात से हम मुस्तफीद हो सकें। कितना प्यारा महीना। खुद हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसकी आमद की दुआ कर रहे हैं, वो महीना कितना अजमतों वाला, कितना बरकतों वाला होगा। अल्लाह ताला ने हम जैसे नाकदरों को ये महीना अता फरमाया। और फिर उसमें भी ये रोज़े वाली इबादत, ये अजीब व गरीब इबादत है। आप चाहे इसको मेडिकल लाइन से देखें, किसी भी एंगल से, हिकमत की लाइन से देखें, इसमें फ़ायदे ही फ़ायदे हैं। और कई अतिब्बा और हुकमा की ज़बानी ये सुना कि जो आदमी महीने में तीन दिन अगर वो भूखे रहने की आदत डाल दे, उसकी बॉडी में कोई बीमारी नहीं होगी। तो अल्लाह ने ये पूरा महीना हमें डाइट का अता किया कि माशाअल्लाह हमारा वेट भी लॉस हो जाएगा, वज़न कम, लेकिन देखने में आता है कि रमज़ान में आम दिनों के मुकाबले में हमारा वेट बढ़ जाता है। भाई क्या हुआ? क्योंकि तो जितना था वो सब अंदर ही जा रहा है अब तो। खैर, अल्लाह ताला ने ये बरकत वाला महीना नेमतों का दिया है, खाने पीने से मना नहीं है, लेकिन इतना खाए कि ये खाना हमारे ऊपर बोझ न बने, खाना आदमी हजम कर सके, इबादतों में रुकावट ना आए। ये रोज़े वाली इबादत जो है, फरमाते हैं कि जब बंदा रोज़ा रखता है तो रोज़ेदार के लिए हवा में उड़ने वाले परिंदे, बिलों में रहने वाली चूंटियां, समंदर में तैरने वाली मछलियां भी उसके लिए बख्शिश और मगफिरत की दुआएं करती है। बोलो सुभान अल्लाह। रोज़ेदार के लिए, किसके लिए? हाँ, जो बार बार ब्रेकफास्ट करते रहते उनके लिए नहीं, जो रोज़ेदार है उनके लिए अल्लाह ताला हवा की मखलूक, बिलों की मखलूक, पानी की मखलूक, सबको उसकी दुआओं में लगा देते हैं। और फरमाते हैं कि जब कोई रोज़ेदार बंदा रोज़े की हालत में अल्लाह से दुआ करता है, अपने हाथ उठाता है, अल्लाह के सामने अपनी ज़रूरतें मांगता है, अल्लाह के फरिश्ते उस रोज़ेदार की दुआ पर लब्बैक कहते हैं, आमीन कहते हैं। अगर हमारी दुआ पर कोई मौलाना आमीन कह दे तो हम कितने खुश हो जाएंगे। माशाल्लाह, मैंने आज दुआ की, मौलाना इसहाक साहब ने आमीन कही तो मेरी दुआ तो कबूल हो गई। तो रोज़ेदार की दुआ के ऊपर तो अल्लाह के फरिश्ते आमीन कहते हैं, तो फिर कबूलियत में क्या शक होता है। लेकिन हम जैसे नाकदरों को बस हाथ उठाने की भी तौफीक और फुर्सत नहीं, चाहिए सब कुछ, कहते हैं ना तो हमारी ज़रूरतें बहुत हैं, लेकिन मांगना कुछ नहीं है, बस ऐसे ही दिमागी ख्याल, ये मिल जाए, वो मिल जाए। अरे भाई, हाथ उठाकर मांगने की आदत डालो, अल्लाह के सामने थोड़ी सी जबान हिलाओ। हमारे एक उस्ताद फरमाया करते थे कि हम लोग जो हैं इतने बखील हैं कि वैसे तो किसी को खैरात देते नहीं हैं, किसी की मेहमान नवाजी नहीं करते, सखावत नहीं होती, लेकिन दुआ के अंदर भी बड़े बखील। जब दुआ मांगते हैं तो हाथ को भी ऐसे छोटा छोटा कर दें, अल्लाह ये चाहिए, वो चाहिए, चाहिए बहुत कुछ और मांगते इस तरह। और फरमाते थे कि आपने अरबों को देखा होगा, वहाँ ये पेट्रोल डीजल ये सब ऑयल के कुएं ऐसे नहीं निकले, वो अल्लाह से ऐसे मांगते हैं, ए अल्लाह दे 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 दे, हाथ फैला कर, बाहें फैला कर मांगते, तो अल्लाह उनको सब कुछ दे रहा है।
साथ से हम भी इंशाल्लाह अल्लाह से खुलकर मांगेंगे, दुआओं के जो आदाब हैं उसके मुताबिक मांगेंगे। और दूसरी चीज़, रमज़ान में एक एक नेकियां, ये बड़ी कीमती, ये लम्हात बड़े कीमती है। रमज़ान की एक एक नेकी पर अल्लाह ताला किसी को अब्दाल बना देते हैं, किसी को वली बना देते हैं, कोई कुतुब बन जाता है। ये कोई मामूली नेकियां नहीं है, एक एक नेकी पर अल्लाह ताला किसी को विलायत भी दे देते हैं। और फिर ये रमज़ान में तरावी वाली इबादत, माशाल्लाह कितनी खूबसूरत इबादत। अगर रमज़ान में नफल अगर हमने पढ़ा तो उसका सवाब कितना, फ़र्ज़ के बराबर, माशाल्लाह। सब समझ रहे हैं बात को और अमल भी करते होंगे। और अगर कोई फ़र्ज़ पढ़ लिया तो 70 फ़र्ज़। अभी असर की नमाज़ पढ़ी हमने, अजर कितना मिलेगा अल्लाह के यहाँ, 70 असर का। कितना, 70 नमाज पढ़ेंगे, ये फ़र्ज़ का 70 फ़र्ज़ों के बराबर। दिन भर में अगर 5 नमाज़ें पढ़ ली हमने तो फिर उसको काउंट कीजिए कितना होगा, 7 से ज़र्ब दो भाई, काउंटर होंगे ना यहाँ पर, काउंट कीजिए 350 नमाज, अल्लाहु अकबर। एक नमाज पर 70 तो 5 को 350 नमाज अल्लाह के यहाँ कबूल। एक महीने के रोज़े, ये क्या है, रोज़े रमज़ान के फ़र्ज़ है। इस फ़र्ज रोज़े पर अल्लाह ताला 70 फ़र्ज़ों का, तो अगर एक महीना हमने ये रोज़े रखे तो 70 मंथ, माशाल्लाह 70 महीने तक हमने रोज़े रखे, ये अल्लाह के यहाँ अजर व सवाब। ये नेकियों का सेल लगा है, सीज़न है नेकियों का। जैसे दुनिया में बाहर का मौसम आता है, फरमाते हैं कि बाहर के मौसम में बागात में फल खिले होते हैं, फूल खिले हैं, खुशबुएं आती है, महकती हैं। अल्लाह के दरबार में ये रमज़ान का महीना जब पहुंचता है, ईमान वालों के लिए बाहर का महीना है, हर तरफ नेकियों की महक है, हर तरफ अल्लाह के जिक्र की महक है, हर तरफ इबादतों की बहार है और नेकियों की खुशबू फैल रही है। जितनी आबाद रमज़ान में मस्जिद होती है आम दिनों में नहीं होती है, कि नहीं, सुभान अल्लाह। और हम जैसे कमज़ोर लोग, हम तो अकाबिर के हालात इसलिए पढ़ेंगे ताकि हमारे अंदर वो जज्ब पैदा है, हमारे अंदर वो वजद आए, वो हिम्मत आए, वो ताकत आए। जहनी तौर पर भी कुव्वत ज़रूरी, जिस्मानी तौर पर भी। हमारे अकाबिर मशाइख के हालात में देखिए, खाना कम था, इबादतें ज़्यादा। हमारा उल्टा हो गया, हम चाहते उनके नक्शे कदम पर चले लेकिन हमने उल्टी चाल चली, उल्टी चाल। खाना हमारा ज़्यादा और इबादतें कम हो गई। हज़रत शेखुल हिंद रहमतुल्लाही अलैह के अहले खाना घर वालों के हालात में लिखा है कि हज़रत के घर की मस्तूरात औरतें तरावी के अंदर, हज़रत का एक बेटा था वो कारी साहब थे, वो औरतों को घर की मस्तूरात और दूसरी कुछ औरतें उनको पर्दे के पीछे कुरान करीम तरावी में सुनाते थे। मस्तूरात नीयत बांध कर खड़ी हो जाती। इत्तेफाक से एक दिन हज़रत का बेटा बीमार हो गया। अब बीमार हो गया तो हज़रत से दरख्वास्त की किसी और कारी साहब को भेजिए, हज़रत ने किसी और को भेज दिया। उन्होंने तरावी पढ़ाई और तरावी में कितने पारे पढ़े, 4। तरावी में 4 पारे सुनाए। हमारे यहाँ एक पारा होता है, बार बार घड़ी में नज़र, मैं तो कहता हूँ कि तरावी के वक्त ये घड़ी बंद कर दी जाए, किसी की नज़र ही न जाए उस पर। अगर 2 मिनट 5 मिनट ज़्यादा हो गए तो बाहर निकल कर, मौल साहब आज घर कोई प्रॉब्लम थे लो, वो घर में कोई बीवी के साथ कोई झगड़ा था, 5 मिनट ज़्यादा हो गई, शायद वो आपको कोई प्रॉब्लम हो इस वजह से जल्दी ना पढ़ सके। और जिस मस्जिद में 5 मिनट 10 मिनट तरावी ज़्यादा जल्दी होती है, हमारे सारे मुसल्ली और जवान वहीं भागते। हजरत के घर की मस्तूरात तरावी के अंदर 4 पारे सुने, फिर जब सहर के वक्त हजरत घर तशरीफ़ लाए तो शिकायत की कि आपने आज कैसे कारी साहब को भेज दिया, ये क्या बात है, हमारी सारी तरह भी ख़राब हो गई, क्यों 4 पारे पड़े और वो भाग गए 4 पारे में। फिर तहकीक से पता चला कि हजरत के घर की मस्तूरात रमज़ान में तरावी के अंदर 7 कुरान करीम मुकम्मल करते थे। तो रोज़ाना कितने पारे हुए, 7 पारे रोज़ाना तरावी में पढ़े जाते थे। अगर हमारे यहाँ आज से ये सिलसिला शुरू करे 7 पारे वाला, तो मेरे ख्याल से सिर्फ हुफ्फाज इकराम बाकी रहेंगे, बाकी सब लोग घर पर आराम, हजरत हम लोग स्कैनर पर सुन लेंगे वहाँ घर पर, ये सहूलत है। अल्लाह ताला हमें हिम्मत दे, हौसला दे। हम जैसे नाकदरों को अल्लाह ने ये महीना अता किया मगफिरत के लिए,
इसलिए हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ लाए और दुआ की, इलाहल आलमीन जिस बंदे ने रमजान का महीना पाया, ये मगफिरत का महीना उसे मिला, उसने कदर नहीं की और उसकी मगफिरत न हुई, वह आदमी हलाक हो जाए, तबाह हो जाए, जिसने रमजान पाया और उसकी मगफिरत न हो। हजरत जिब्राइल कहते अल्लाह उसको तो हलाक कर दे, ये रमजान मगफिरत का महीना और उसकी मगफिरत नहीं हुई। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पर आमीन कहा, जिब्राइल अमीन की बद्दुआ, और हुजूर ने उस पर आमीन की मोहर लगा दी, तो समझे बद्दुआ तो कबूल ही हो गई। अब बचने की एक ही शक्ल है, अल्लाह से मगफिरत मांगते रहे। कल कयामत के दिन बड़े बड़े लोग अपने आमाल लेकर खड़े होंगे, अल्लाह के यहाँ बड़ी बड़ी इबादतें लेकर आएंगे, कोई 40 साल तक ईशा के वजू से फजर की नमाज की इबादत लेकर आएगा, कोई जिंदगी भर की तस्बीहात ला इलाहा इल्लल्लाह का विर्द लेकर आएगा, कोई अल्लाह का कुरान लेकर आएगा। अल्लाह के ऐसे बंदे भी है रोजाना रमजान में एक एक कुरान अल्लाह के घर में बैठकर पढ़ते हैं, हजारों कुरान लेकर अल्लाह के यहाँ पेश करेंगे, अल्लाह ये सारे कुरान दुनिया से पढ़कर आया हूँ, बड़ी बड़ी इबादतें होगी। मशाइख के बड़े बड़े मामूलात, एक एक दिन में एक एक लाख मरतबा तस्बीहात और इस्तगफार हुआ करती है अल्लाह वालों के यहाँ, ये सब बड़ी बड़ी इबादतें लेकर हाजिर होंगे। हम जैसे कमजोर अल्लाह के यहाँ क्या जवाब देंगे? कम अज कम एक महीना ऐसा गुजर जाए कि हम भी अल्लाह के सामने पेश कर सके, इलाहल आलमीन आपके मकबूल बंदे तो बड़ी बड़ी इबादतें लेकर आए हैं, मैं बड़ा कमजोर था, बस एक महीने की इबादत लेकर आया हूँ, ये रमजान लेकर आया हूँ। अल्लाह फरमाएंगे मेरे बंदे हमारे यहाँ क्वांटिटी नहीं देखी जाती, क्वालिटी देखी जाती है, हम कसरत को नहीं देखते हैं, इखलास को देखते हैं। बंदा किस इखलास के साथ, किस इरादे के साथ, किस नीयत के साथ ये अमल लेकर आया, अगर एक रमज़ान भी अल्लाह के यहाँ पेश कर दी और कबूल हो गई तो घर की मस्तूरात के लिए तो और भी आसान, नेकियाँ कमाना। मर्दों को 5 वक्ता नमाजों के लिए मस्जिद तक आना पड़ता है, घर की औरतें खाना भी बना रही है, मुफ्त में सवाब भी लूट रही है। अब औरतें कहेगी कि हमारे जिम्मे तो घर के बच्चे हैं, घर के दूसरे लोग हैं, खाना बनाना, बर्तन, झाड़ू पोछा, घर की सफाई। अरे भाई, वो सारी ज़रूरतें वो पहले ज़माने की औरतों के साथ भी लगी हुई थी। हज़रत राबिया बसरिया रहमतुल्लाहि अलैहा अल्लाह की बंदी दिन भी मुसल्ले पर गुजारती थी, रात भी मुसल्ले पर गुजार देती थी। इशराक के बाद जब आंख लगती थी मुसल्ले पर बैठे बैठे, तो जबान से फिर दुआ करती थी, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन ऐनिन ला तशबअ मिनन नौम, इलाहल आलमीन में ऐसी आंखों से तेरी पनाह चाहती हूँ जो नींद से भरती ही न हो। इसलिए उलमा ने लिखा है कि रमजान में नींद में भी कमी होनी चाहिए, ताकि अल्लाह के यहाँ बता सके अल्लाह ये आंखें नींद के लिए रमजान में तरस गई थी, अपनी बॉडी और जिस्म को भी थोड़ा सा थका, ये अल्लाह के यहाँ कह सके ए अल्लाह ये बदन भी रमजान में थका था, इबादतों में थका था। अल्लाह के यहाँ कोई तो अमल हमारा जाए ऐसा, ये गिने चुने दिन है, ये रमजान का आखिरी अशरा है और इसके भी ये चंद दिन है, इसकी कदर कर ले तो कदर करने वालों के लिए कोई चीज कम नहीं होती। अगर एक दिन भी ऐसा अल्लाह की यादों में गुजर गया, उलमा ने लिखा है कि अगर कोई बंदा एक दिन इस तरह से गुजारे कि उस दिन उसने सिर्फ अल्लाह की इताअत की हो, कोई गुनाह कोई नाफरमानी नहीं की, अगर ऐसा एक दिन भी अल्लाह के दरबार में पहुंच गया, तो फरमाते हैं कि वो दिन उसने गोया के हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत में गुजारा, कोई गुनाह नहीं। ऐसा एक भी दिन गुजार दिया तो अल्लाह के यहाँ गोया कि उसने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत में वो दिन गुजारा होगा। अल्लाह के यहाँ छोटे छोटे अमल बड़े मकबूल होते हैं, ऐसा नहीं कि बड़ी बड़ी इबादतें ही चलेगी, छोटे छोटे अमाल जो हैं वो भी अल्लाह के यहाँ मगफिरत का जरिया बन जाते। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की जब मिस्र में नीलामी हो रही थी,
मिस्र के बाजार में फरोख्त हो रहे थे। बड़े बड़े उमरा, रईस, सुयूट किस्म के लोग और बड़े बड़े नवाब वहाँ खरीदने के लिए आए। एक बुढ़िया भी आई एक धागा लेकर। किसी ने पूछा कि अम्मा तू यहाँ कहाँ आई भी है इज्जती करवाने? यहाँ तो यूसुफ को खरीदने के लिए बड़े बड़े सेठ आए हुए हैं, बड़े बड़े अमीर लोग आए हैं, बड़े बड़े नवाब आए। वो बुढ़िया कहने लगी, मैं भी जानती हूँ कि मैं यूसुफ को खरीद नहीं सकूंगी और इन उमरा के सामने, दौलतमंदों के सामने मेरी कोई हैसियत नहीं। मैं तो इस निस्बत पर आई हूँ कि कल कयामत के दिन जब अल्लाह पूछेंगे यूसुफ के खरीदने वाले कहाँ हैं, उस वक्त मैं भी खड़ी हो जाऊँगी। वो निस्बत मुझे भी हासिल हो जाएगी कि यूसुफ की बोली लगाने में ये भी आई थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब नारे नमरूद में डाला गया, दहकती हुई जलती हुई आग थी, उसके शौले आसमान की बुलंदियों को छू रहे थे। उलमा ने लिखा है कि 40 दिन तक वह आग दहकती रही। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अंदर है, देखने वाले देखते हैं कि एक चिड़िया चोंच में पानी लेकर आग बुझाने की कोशिश करती है। पूछा कि तेरे एक कतरा पानी डालने से आग तो बुझने वाली नहीं, फिर ये जहमत ये तकलीफ क्यों उठाती है? वो चिड़िया कहने लगी, मैं जानती हूँ कि मेरे कतरे पानी से ये आग तो बुझने वाली नहीं, लेकिन मैं हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो अल्लाह के खलील हैं उनकी दोस्ती का हक अदा करने की कोशिश कर रही हूँ कि दोस्ती का हक अदा हो जाए, कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बचाने की कोशिश में लगी हूँ और हमारे दोस्तों पांव खींचने की फिक्र में। अगर गाड़ी अच्छी ले ली तो दूसरा दोस्त होता है कि हाँ अच्छी गाड़ी लाया है, किसी को टोपी पहना ही है, ये फ्रॉड किया है किसी जगह। अरे भाई हम लोग ही अच्छी गाड़ी ले सकते हैं क्या? वो नहीं लेगा। अगर मकान बेहतरीन खरीद लिया तो हमारे दोस्तों में, रिश्तेदारों में जलन आती है, हसद आता है कि उसके पास इतना बेहतरीन मकान, ये बेहतरीन घर उसे किसने दिया? अल्लाह ने दिया। अल्लाह के खजाने से मांगो और अल्लाह के यहाँ ये छोटे छोटे आमाल। ख्वाजा उस्मान खैराबादी रहमतुल्लाही अलैह नक्शबंदी सिलसिले के बड़े बुजुर्गों में से हैं, फरमाते हैं उनकी बक्काले की दुकान थी। वो सब्जी वगैरह जो ज़रूरत की चीज़ होती बक्काले की दुकान थी, लोग उनके पास सौदा लेने के लिए आते थे। उस ज़माने में कॉइन्स चलते थे सिक्के, और बाद सिक्के जो एकदम घिसे होते थे, काले पड़ जाते थे, जिसे खोटे सिक्के कहा जाता है। तो अगर कोई खोटे सिक्के लेकर भी आता, हजरत देखते थे कि ये खोटे सिक्के हैं, फिर भी उसे ले लेते थे और सब्जी दे देते। किसी ने पूछा कि हजरत ये तो बड़े घाटे का सौदा है, नुकसान का सौदा है, वो खोटे सिक्के आपको थमाते हैं और आप ताजा ताजा हरी हरी सब्जियां उनको देते हो, नुकसान होगा आपका? फरमाने लगे, मैं जानता हूं कि ये सिक्के खोटे हैं, लेकिन मेरी नजर तो उस दिन पर है जिस दिन अल्लाह के यहां पेशी होगी। अल्लाह खड़ा करेंगे और पूछेंगे, मेरे बंदे दुनिया से क्या अमल लेकर आया? तो मैं कहूंगा, इलाह अलामीन, दुनिया में मैंने तेरे बंदों के खोटे सिक्के चला लिए थे, आज तो उस्मान के खोटे अमाल चला ले। देखे अल्लाह के यहां तो बड़ी वैल्यू है इंसान के आमाल की। ये रमज़ान इसीलिए अल्लाह ने अता फरमाया कि इसमें हमारी पूरी जो जिंदगी है साल भर की उसकी सर्विस हो जाए। एक महीना अल्लाह के हुक्म पर सोएंगे, एक महीना अल्लाह के हुक्म पर जागेंगे, खाना अल्लाह के हुक्म के मुताबिक होगा, पिएंगे तो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक, साल भर अपनी मर्जी से सोते रहे, अपनी मर्जी से खाते पीते रहे, एक महीना अल्लाह के हुक्मों के मुताबिक सोना और जागना, खाना और पीना अगर मिल जाए तो ये बड़ी खुशकिस्मती की बात होगी। अल्लाह ताला हमें इसकी अजमत और कदरदानी अता फरमाए। रोजाना असर के बाद ये जो आपके अइमा हजरात हैं माशाल्लाह, कुरान करीम की तफसीर भी हो रही है, लेकिन मालूम है मजमा कहाँ गायब हो जाता है और कुछ ज्यादा वक्त भी नहीं लेते, मुश्किल से आधा घंटा, उसमें भी मजमा ढूंढना पड़ता है, तलाश करना पड़ता है। अभी रास्ते में मैंने हजरत मुफ्ती यूसुफ साहब से कहा कि कयामत के दिन अगर हमारे ये जवान, हमारे ये मुसल्ली नमाजी भाई देखेंगे
कि हमारे इमाम साहब तो बहुत जल्दी जन्नत में आगे आगे चले गए और हम लोग तो अभी हिसाब किताब में फंसे हैं और अटके हुए हैं। अरे भाई, यही इमाम जो है पांच वक्त मस्जिद में दौड़ दौड़ कर आता है तो अल्लाह ताला उनको दौड़ाकर जन्नत में भी पहुंचा देंगे। इनकी कदरदानी करें, अगर इन उलमा की कदरदानी होगी आप उनका दामन पकड़ लेंगे, अल्लाह ताला जन्नत में जाना हमारे लिए आसान कर देंगे। ये मस्जिदें ये अल्लाह के घर हैं और अल्लाह के घर अल्लाह की इबादतों के लिए होते हैं, आमाल के लिए होते हैं। यहाँ आने के बाद अगर आदमी खामोशी से बैठा रहेगा तो भी मस्जिद में बैठने का सवाब, एतिकाफ की नीयत करके बैठ जाए अल्लाह ताला एतिकाफ का अजर व सवाब अता फरमाएंगे। और मस्जिद में आने के बाद कम अज़ कम या तो आदमी नमाज पढ़ेगा या कुरान करीम की तिलावत करेगा या कोई तस्बीह पढ़ लेगा या दुआओं में मशगूल होगा। सबसे महफूज जगह दुनिया में गुनाहों से बचने की अल्लाह का घर ये मस्जिद है। लेकिन बड़े अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि आज मस्जिद भी गुनाहों से महफूज नहीं है। हमने अपनी आंखों से ऐसे जवानों को देखा दूसरे इलाके में कि मस्जिद में नमाज हो रही है, तरावी चल रही है और हमारे जवान पीछे बैठकर मस्जिद के दीवार के साथ टेक और सहारा लगाकर मोबाइल पे कोई तीन पत्ती खेल रहा है, कोई फ्री फायर खेल रहा है। अल्लाह का घर भी अब गुनाहों से महफूज नहीं रहा। अगर कयामत के दिन ये मस्जिद हमारे बारे में खड़ी हो गई और उसने कहा कि अल्लाह इसने बाजारों में भी गुनाह किए, इसने घर में भी गुनाह किए, न जाने कौन कौन सी जगह छुप छुप कर गुनाह करता रहा, लेकिन इलाह लालमीन उसने मुझे भी नहीं बख्शा, मुझे भी नहीं छोड़ा, मेरे अंदर बैठकर भी वो गुनाह करता रहा, अगर अल्लाह के घर का अदब ना हो सके, ताजीम ना हो सके, तो कम अज़ कम इसको गुनाह से बचा दीजिए। अल्लाह ताला हमें कदरदानी की तौफीक दे। तो इंशाअल्लाह आइंदा कल से भी जो तफसीर होगी उसमें भी आप हजरात जुड़ेंगे इंशाअल्लाह। नेकियों की बहार का मौसम है, चंद दिन बैठेंगे कुरान पाक सुनेंगे उसका सवाब, कुरान पाक को समझेंगे उसका सवाब, फिर दुआएं होगी और दुआओं पर आमीन कही जाएगी, अल्लाह के फरिश्ते भी आमीन कहते, फरिश्तों की आमीन के साथ हमारी आमीन टकरा गई, हमारी मगफिरत का जरिया बन गया। अल्लाह ताला हमें दीन की सही समझ नसीब फरमाए और अल्लाह ताला बाकी ज़िंदगी भी अपनी मर्जियात वाली नसीब फरमाए। ये दो साल का अरसा और ज़माना कैसा गुजरा, मस्जिद में आने के लिए मोहताज थे, तरसते थे, अल्लाह ने मस्जिद के दरवाजे हम पर बंद कर दिए, अपने घर के गेट बंद कर दिए कि ना कदरो तुम्हारे आने की मेरे दरबार में कोई ज़रूरत नहीं। लेकिन दो साल के बाद फिर उस रब्बे करीम ने करम फरमाया और गुनहगारों के लिए मस्जिद के दरवाजे खोल दिए। कहीं दोबारा वो रब हमसे नाराज होकर अपने घर के दरवाजे हम पर बंद न कर दे, इससे डरते रहना चाहिए। अल्लाह ताला कहीं सुनी बातों पर अमल की तौफीक अता फरमाए और हमारे जो अइम्मा जो तरावी पढ़ाते हैं, तफसीर सुनाते हैं, अल्लाह ताला इन हजरात की मेहनतें भी कबूल फरमाए। यहाँ तरावी सुनाना मुसल्ले पर आसान नहीं होता है, मिंबर और माइक और मुसल्ला ये चीज़ देखकर अच्छे अच्छों के होश उड़ जाते हैं। ये बेचारे न इफ्तारी में सही खा सकते हैं, दो चार लुक में खाए न खाए फिर याद करने बैठते हैं। वो आपको तरावी में कुरान सुनाने के लिए, ये तफसीर भी आसान नहीं है। एक आलिम ने मुझे कहा कि अगर आधा घंटा बयान करना हो तो उसके लिए चार पाँच घंटे मुताला करना ज़रूरी है। पाँच घंटे जब वो किताबें देखेगा तब जाकर आधा घंटा आपके सामने वो बयान करेगा और आपको बिल्कुल पका पकाया हुआ तैयार सिर्फ लेना है और हलक से नीचे उतार देना है। ये इतनी आसानी अल्लाह ने अता फरमाई, कुर्बानी कोई और दे रहा है और लुक में हम लोग मीठे मीठे हम हासिल करते हैं। अल्लाह ताला दीन की अजमत दे। जब इंसान के दिल में किसी चीज़ की अजमत बैठ जाती है तो वो काम उसके लिए आसान हो जाता है। अल्लाह ताला दीन की अजमत दे, नमाजों की अजमत दे, हर चीज़ की हर अमल की अल्लाह ताला हमें अजमत नसीब फरमाए। हजरत मौलाना इसहाक साहब दुआ फरमाएंगे, दुरूद शरीफ पढ़े, मुख्तसर दुआ भी करता हूँ। اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار। प्यारे अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ कर दीजिए, ख़ताओं से दर गुज़र फरमा, रहम का करम का आफ़ियत का मामला फरमा, हर खैर मुकद्दर फरमा, हर शर से हिफाजत फरमा।
प्यारे अल्लाह ज़िंदगी ऐसी मिसाली अता फरमा कि वो ज़िंदगी देखकर आप हमसे राज़ी हो जाए। ए अल्लाह आज तक नफ्स और शैतान की मानकर चलते रहे, बाकी ज़िंदगी आपकी मानकर गुजारने वाला बना। ए अल्लाह ये रमज़ान का पाकीज़ा बाबरकत महीना आपने अता फरमाया, फरिश्ते रात रात भर सदाएं लगाते थे, ऐलान करते थे है कोई रहमत का तलबगार के उस पर रहम किया जाए, है कोई मगफिरत का उम्मीदवार के उसको बख्श दिया जाए, है कोई जहन्नम की आग से आज़ादी चाहने वाला के उसको आज़ादी का परवाना दे दिया जाए। ए अल्लाह फरिश्ते तो ऐलान करते रहे लेकिन हम इतने निकम्मे कि हम रात भर सोते रहे, रात भर लघवियात में लगे रहें, गपशप में अपनी रात को गुजारते रहे। ए अल्लाह दिन भी वैसे ही गुजारा, रात भी वैसे ही गुजारी। ये रमज़ान का महीना दिन में अल्लाह की रहमतें बरसती है, रात में अल्लाह की रहमतें बरसती है। प्यारे अल्लाह उस रहमत के कुछ छींटे हम जैसे नाकदरों पर भी डाल दीजिए। ए अल्लाह हम सब की मगफिरत के फैसले फरमा, हमारे वालिदैन की मगफिरत फरमा, हमारे अहलो अयाल की मगफिरत फरमा, फिर पूरी उम्मत की मगफिरत के फैसले फरमा। ए अल्लाह ये दीन बड़ी कुर्बानियों के बाद हम तक पहुंचा है, इस दीन के लिए आपके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दंदाने मुबारक शहीद करवाए, आपकी जूतियां लहू से तर हो गई, सहाबा इकराम घर से बेघर हो गए, अपने बीवी बच्चों को कुर्बान किया, जान की बाजी लगाई, माल की बाजी लगा दी, बड़ी मेहनत और मशक्क़त के बाद ये प्यारा दीन हम तक पहुँचा है। ऐ अल्लाह इस दीन की हमें कदर दे दे। अगर क़यामत के दिन हमसे पूछा गया कि इस दीन के लिए तुमने क्या कुर्बानियाँ दी, ऐ अल्लाह हमारे पास कोई जवाब नहीं होगा, ऐ अल्लाह हमारे पास इसका कोई जवाब नहीं होगा। प्यारे अल्लाह अब तो दीन पर चलना आसान कर दे, पूरी दुनिया में रुसवा किए जा रहे हैं, नफ़रतों से देखे जा रहे हैं, जहाँ जाते हैं ढुटकार दिए जाते हैं। ऐ अल्लाह आज उम्मत मुस्लिमा मजलूमियत की तरह शिकार हैं, मजलूम बनकर ज़िंदगी गुजारती है, जो चाहता है उस पर जिस तरह चाहता है जुल्म करता है। ऐ अल्लाह जुल्म व सितम की चक्कियों में पीसे जा रहे हैं। ऐ अल्लाह जहाँ नासाजगार हालात हो साजगार बना दीजिए, हम लोग यहाँ अमन से बैठे हैं। ऐ अल्लाह कहीं हमारा अमन भी सल्ब ना हो जाए, हमारी नाकदरी की वजह से अमन छीन न लिया जाए। ऐ अल्लाह उन मजलूम मुसलमानों की दस्तगीरी फरमा। ऐ अल्लाह कसूर सिर्फ इतना है कि हम आपका कलमा पढ़ने वाले हैं, आपके हबीब के उम्मती हैं, लोग निशाना बना रहे हैं। ऐ अल्लाह घरों से बेघर किए जा रहे हैं, मस्जिदों पर हमले हो रहे हैं। ऐ अल्लाह मुसलमानों को हर एतबार से निशाना बनाया जा रहा है। ऐ अल्लाह लोग ये भी कहते हैं कि कहाँ है मुसलमानों का रब, कहाँ है मुसलमानों का खुदा। ऐ अल्लाह आपकी गैरत को ललकारते हैं, आपकी कुदरत को वो ललकारते हैं। अगर आपकी कुदरत ऐ अल्लाह अगर मुजाहरा करने पर आ जाए तो इंसानों के लिए ज़मीन पर रहना मुश्किल हो जाएगा। ऐ अल्लाह हमारी भी हिदायत के फ़ैसले फरमा, और जिन लोगों के दिलो दिमाग के अंदर इस्लाम की बुराइयां, इस्लाम की दुश्मनियां हैं, ऐ अल्लाह उनकी भी हिदायत के फ़ैसले फरमा दे। ऐ अल्लाह हमें दीन के लिए कबूल फरमा, हमारी नस्लों को कबूल फरमा, घरों में दीन ज़िंदा फरमा। ऐ अल्लाह बाहर का माहौल बड़ी बेहयाई का माहौल है, हमारी औलादे ऐ अल्लाह भोली भाली हैं, जहाँ जाती हैं किसी के बहकावे में आ जाती है, कोई गलत सोहबत उनको न लग जाए, किसी की बुरी नज़र उनको न लग जाए। ऐ अल्लाह उनकी भी ईमान और इस्लाम की हिफाजत फरमा। ये शैतान ऐ अल्लाह ईमान का बड़ा दुश्मन है, वो यही चाहता है कि मरने से पहले ईमान का कीमती हीरा उनसे निकाल लूँ। ऐ अल्लाह बड़ा डर लगता है, जाहिर में तो हम मुसलमान हैं लेकिन कहीं मरने से पहले शैतान हमारे ईमान को हमसे छीन न ले। हमारे ईमान की हिफाजत फरमा, इस्लाम की हिफाजत फरमा, ईमान के इस कीमती हीरे को दुनिया से बचा कर ले जाने वाला बना। ऐ अल्लाह नमाजों में खड़े रहना आसान फरमा, तिलावत कुरान आसान कर दें। ऐ अल्लाह हमारे रोज़े सदक़ात तिलावत सब आसान फरमा दे। ऐ अल्लाह आज तक जितनी भी इबादतें हुई टूटी फूटी हुई कबूल फरमा ले, मज़ीद हिम्मत अता फरमा दे। ऐ अल्लाह यहाँ अइम्मा हज़रात तरावी में खड़े होकर कुरान सुनाते रहे, उनका सुनाना कबूल फरमा ले, पीछे सुनने वालों का सुनना कबूल फरमा ले। ऐ अल्लाह आपके पाक कलाम की तफसीर भी यहाँ होती है, मस्जिद के अंदर एक नूरानियत होती है, एक रूहानी माहौल होता है। ऐ अल्लाह इस अमल में जुड़ने वाले और मजलिस में बैठने वालों की भरपूर मगफिरत फरमा दे।
ऐ अल्लाह सबके हाथ उठे हुए हैं, सब अपनी अपनी मांगताएँ मांग रहे हैं। ऐ अल्लाह अपने अपने एतबार से लोग अंदरूनी हालात से बड़े परेशान हैं। ऐ अल्लाह घरों में माँ बहनें भी हाथ उठाकर बैठी हैं, उनके भी मसाइल हैं, उनके भी दुखड़े हैं। ऐ अल्लाह ये हमसे कुछ नहीं कह रहे हैं, ये तो आपसे कुछ कह रहे हैं। ये हमसे नहीं मांगते, ये तो आपसे मांगते हैं। ऐ अल्लाह दुखी दिलों के हाल को भी आप जानते हैं, परेशान हालों की परेशानी भी आप जानते हैं। सबके दुख दर्द को ख़त्म फरमा, सबकी मांगताएँ पूरी फरमा। इफ्तार का वक्त भी है, आपके बंदे भूखे प्यासे भी है, इस उम्मीद पर भूखे प्यासे हैं कि हमारा कोई रब है जो हमें देख रहा है। कल क़यामत के दिन हमारा रब हमसे राज़ी हो जाएगा। आओ आओ मेरे बंदो, आपने मेरे नाम पर रोज़ा रखा था, मेरे नाम पर भूखे रहे थे, मेरे नाम पर प्यासे रहे थे, आज मेरी जन्नत देख लो, आज जन्नत की नेमतें देख लो, मेरी तरफ से किया जाने वाला इकराम देख लो। ऐ अल्लाह इस उम्मीद पर और इस नीयत के साथ ये रोज़ेदार रोज़े से हैं, ऐ अल्लाह हर एक के रोज़े को कबूल फरमा ले, बाकी दिनों के रोज़े और इबादतें भी हमारे लिए आसान फरमा दे। हाथ उठाकर जो मांगा वो भी अता फरमा, न मांग सके बगैर मांगे उससे बेहतर और बढ़कर अता फरमा। दुआएं अपने फजल व करम हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े कबूल मंजूर फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम व सल्लल्लाहु अला नबिय्यिल करीम आमीन बि रहमतिका या अरहम।